हेलो गाइज, वेलकम टू बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइज, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, कटाई की गेहूं की कटाई चल रही इस समय। गेहूं की फसल की कटाई हो रही है गाइज, और मार्च का महीना लास्ट है। आइए चलते आगे, आपको हम दिखाते हैं यहाँ का फसल, और थोड़ी आगे जानकारी भी देंगे आपको। ये शाम की धूप, और ये देखिए गेहूं की कटाई की फसल चल रही। जैसा कि मैं गाइस अब मैं दिखा पा रहा हूँ, गेहूं की फसल पक चुकी है और उसकी नीचे से कटाई जारी है। और देखिए ये फसल, जैसा कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, गेहूं की फसल देखिए ये पकी हुई खड़ी है। और ये मेरे गांव के बाहर खेतों का दृश्य है, नज़ारा है, जैसा कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। ये सीन मोर जो आपको दिख रही होगी, बहुत ही राष्ट्रीय पक्षी है। ये मोर बहुत ही प्यारा पक्षी है, डर की वजह से धीरे धीरे भाग रहा है। गाइड, ये जो आपको पेड़ दिख रहा है, ये कंजा का पेड़ है। कंजा, इसकी खासियत मैं आपको बताता हूँ, ज़रा दूर से जूम करके दिखाता हूँ। इसकी गोश्त ये खासियत होती है, कंजा का पेड़ है, और इसकी खासियत ये होती है, कैसा भी बसा हुआ बुखार हो दोस्तों, इसकी पत्ती को आप एक मुट्ठा तोड़ लीजिए और पीस के पानी में मिला के पी लीजिए। बहुत ही कड़वा होता है, कैसा भी बुखार हो बसा हुआ जड़ से ठीक हो जाएगा। याद रखना, पेड़ का नाम मैं पुनः बताना चाहता हूँ, कंजा का पेड़। जैसा कि आपको दिखा पा रहा हूँ मैं, पेड़ दिख रहा होगा कंजा का। इसकी पत्ती आप तोड़िए और पीस के पानी में पी लीजिए, कैसा भी बसा बुखार ठीक हो जाएगा। और इस आज के ब्लॉग और कुछ नज़ारा मैं दिखाना चाहता हूँ। देखिए गाइस, ये मूंग की फसल देखो, जैसा कि मैं दिखा पा रहा हूँ, इसको मूंग की फसल आप देख रहे होंगे, पेड़ जम चुके हैं, और ये गर्मी की फसल होती है मूंग उर्द। जैसा कि मैं दिखा पा रहा हूँ, आपको कैमरा जूम करके देखिए, ये जो पेड़ है ये मूंग की फसल है, ये गर्मी की फसल होती है। और ये अरहर देखो पका हुआ खड़ा हुआ है, देखो। ये अरहर की फसल है, पक गई है, जैसा कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। देखिए, सूर्य की रोशनी की वजह से साफ नहीं आ पा रहा है। ये देखिए अरहर की फसल, ये जो बाली है आपको दिख रही होगी, ये देखिए बहुत ही अच्छा अरहर है, ये भी पक चुका है। आपको नेचुरल ब्लॉग में दिखा रहे हैं, नेचुरल वातावरण में। और मेरा नाम लकी आज़ाद है। आप यूट्यूब पे LUCKY स्पेस AG, यहाँ आप यूट्यूब पे LUCKY स्पेस AZAD डाल के सर्च कर सकते हैं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और
धूप की वजह से रोशनी सही नहीं आ पा रही है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के इस ब्लॉग में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वाचिंग माय न्यू ब्लॉग। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में नए अंदाज के साथ। बाय बाय, टेक केयर, सी यू ऑल द बेस्ट।